और अभी हम लोग नानी के घर से आए थे कि हम लोगों ने मुर्गियों को देखा, तो पापा ने बताया कि मुर्गी आने की हो चुकी है और उसको यहाँ पे हमने रख दिया, ठीक है। वो चले गई और इनको भी मुर्गियों को बाहर निकाल दिया। The next day. और आज होने वाली है वापस से एक और बहुत जल्दी बारिश में मैं भी स्कूल से आ गया हूँ। 2 घंटे होने जाएंगे और एक स्कूल में तब भी बारिश हुई बहुत ज़्यादा। और अभी मौसम ऐसा कुछ हो रहा है कि ना उससे भी ज़्यादा तड़ाकेदार बारिश होने वाली है। हवा भी बिल्कुल ऐसा लग रहा है तूफान आने वाला है। हाँ, सबसे बादल ऐसा लग रहा है कि हवा तो आप Tomorrow.